नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका करियर कैप्सूल के इस यूट्यूब चैनल पे। और आज का हमारा टॉपिक है साइक्लिसिटी ऑफ नंबर्स। आप पर हम पढ़ रहे हैं कैप्सूल ऑफ एप्टीट्यूड फॉर द कैंपस प्लेसमेंट का ये कोर्स। और आज के इस कोर्स में मैं आपको बताऊंगा साइक्लिसिटी ऑफ नंबर्स के बारे में। और साइक्लिसिटी ऑफ नंबर्स नंबर सिस्टम का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर लें। साइक्लिसिटी ऑफ नंबर्स का यूज हम लोग करते हैं फॉर द कैलकुलेशन ऑफ यूनिट डिजिट। यूनिट डिजिट कैलकुलेट करने में हम इसका यूज करते हैं, ठीक है। तो ये साइक्लिसिटी टेबल है। जैसे वन का वन, ये जो हमारा साइक्लिसिटी किसी भी नंबर का निकालते हैं वो x टू द पावर n के टर्म्स में निकालते हैं, जहां x हमारा नंबर होता है जिस नंबर का हमें साइक्लिसिटी निकालना है, ठीक है। तो वन का अगर साइक्लिसिटी निकालना है तो हम यहाँ x की जगह वन रख देंगे, तो वन का पावर n हमेशा वन होगा। फिर टू का रखेंगे तो 2 4 8 16 का फिर यहाँ 6 आ जाएगा। सिमिलरली थ्री का 3 9 7 1 आ जाएगा। 4 का 4 6 आ जाएगा। 5 का हमेशा 5 रहेगा। 6 का हमेशा 6 होगा। 7 का 7 9 3 1 हो जाएगा। 8 का 8 4 2 6 हो जाएगा। 9 का 9 1 और 0 का 0, ठीक है। तो ये साइक्लिसिटी टेबल है और आपको घबराने की कोई बात नहीं है। हम आने वाले वीडियोस में एक एक करके सभी नंबर का अलग अलग साइक्लिसिटी पढ़ेंगे, वहां पे हम क्वेश्चन भी करेंगे, तो काफी क्लियर हो जाएगा। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे सारे वीडियोस देखें, अच्छे से देखें, आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हम करेंगे, ठीक है। तो साइक्लिसिटी ऑफ वन के केस में जैसे 1 टू द पावर n, तो 1 टू द पावर n का यूनिट डिजिट विल बी ऑलवेज 1। तो 1 के केस में हमेशा यूनिट डिजिट 1 होगा। 1 के पावर 1 भी 1 होगा। 1 के पावर 2 भी 1 होगा। 1 के पावर 3 भी 1 होगा। तो ये ऑलवेज 1 होगा, ठीक है। तो कहीं भी जैसे आपको 11 का पावर 12 का यूनिट डिजिट पूछा जाए तो क्या होगा? 1। ऐसे ऐसे करके इसका पावर इतना कुछ भी बड़ा सा कर दिया जाए तो इसका पावर यूनिट डिजिट क्या होगा? 1। तो कहीं भी क्वेश्चन में अगर आपको 1 दिखे यूनिट प्लेस पे, से 1 का पावर अगर हम 12 करें ये भी 1 आएगा। और इसके पहले मैं कोई भी बड़ा सा नंबर लगा दूं उससे आपको कोई मतलब नहीं है। आपको बस यूनिट डिजिट देखना है और यूनिट डिजिट का देखना है कि कौन सा नंबर। अगर 1 है तो उसका पावर कुछ भी रख लो, वैल्यू आपका यूनिट प्लेस पे 1 ही आएगा, ठीक है।